तो हे गाइस, तो वेलकम टू माय न्यू चैलेंज जो आप देख रहे हैं जी द बियर गेमर चैलेंज। तो आज मैं आपको बता जा रहा हूँ जो इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D गेम पर जो हमारा जो यहाँ पर न्यू अपडेट आ चुका है। न्यू अपडेट के बाद हमारा गेम पर जो एक सीक्रेट चीज़ जो थोड़ा अलग की जाएगी है, वो चीज़ क्या है मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। बता देने के बाद प्लीज़ मेरे छोटा चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक प्लीज़ करना। चलो मैं बता देता हूँ। हमारे यहाँ बुलेट गाड़ी को देखो कितना चेंज कर दिया है। ये बहुत सीक्रेट है गाइस, ये बहुत सीक्रेट है। देखो गाइस कैसे कर दिया है बुलेट गाड़ी को। आप बहुत ही अच्छा लग रहा है बुलेट गाड़ी। ऐसे वीडियो के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक प्लीज़ करिए। थैंक फॉर वॉचिंग।